नमस्ते, मैं डॉक्टर देवराम कौशली जीवन पावर योगा यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए खांसी के लिए योगासन। खांसी के लिए हम 3 आसनों का अभ्यास करेंगे। सबसे पहले हम करेंगे सुप्त वज्रासन का अभ्यास। सुप्त वज्रासन के लिए वज्रासन की पोज पर बैठिए, दोनों हाथ दोनों घुटनों पर, कमर सीधी, धीरे धीरे देखिए पीछे की ओर दोनों हाथ रखेंगे, धीरे से पीछे की ओर जाते रहेंगे। अब और एल्बोज आ जाएंगे, वहीं फिर धीरे धीरे इस तरह से सिर पीछे की ओर लटकाइए, इधर से पीछे लटका दीजिए और नीचे रख दीजिए। अब दोनों हाथों को उठाकर दोनों जंघाओं पर थाई पर रख लीजिए, सांसें संभालिए जब तक आप रुक सकें। मिनिमम 30 सेकेंड, मैक्सिमम 2 मिनट तक रुक सकते हैं। सांसें सामान्य रखना है। धीरे धीरे दोनों हाथों को नीचे लाइए, दोनों एल्बो के ऊपर पैरों को पकड़ते हुए कोने से सहारा देते हुए उठ जाइएगा। सुप्त वज्रासन के बाद अगला योगासन हम करेंगे मत्स्य आसन। दोनों पैर सीधे, एक पैर को इस तरह से उठाइए और अपनी दूसरे पैर की जंघा पर, फिर दूसरे पैर को उठाइए, इसे भी ऐसे मोड़ लीजिए। वेरी गुड। अब हमने जैसे सुप्त वज्रासन किया था उसी तरह से कोहनी के बल आ जाइए और फिर वही क्रिया, सिर पीछे लटका दीजिए, दोनों हाथों से दोनों पैरों के अंगूठे को पकड़ लीजिए और कोहनी को नीचे की ओर खींच के रखिए फर्श की तरफ। सांसें समान। इस आसन को भी हम मिनिमम 30 सेकेंड और मैक्सिमम 2 मिनट तक कर सकते हैं। जब वापस आना हो धीरे से दोनों हाथों को छोड़िएगा, दोनों कोहनी और कोहनी के बल धीरे धीरे ऊपर उठिएगा। इन दोनों आसनों के बाद हम एक और आसन का अभ्यास करेंगे, जानुशिरासन। दोनों पैर सीधे रखिए, एक पैर को मोड़ लीजिए और दूसरे पैर की जंघा के पास इसे रख दीजिए इस तरह से। दोनों हाथ सांस लेते हुए ऊपर उठाइए, सांस छोड़ते हुए सिर टच कीजिए घुटने से। जो पैर सीधा है उस पैर के घुटने से टच करना है सिर, सांस छोड़ते हुए। अब सांसें संभालिए, दोनों कोहनियाँ नीचे की ओर। ओके, स्विच। दूसरे पैर से करेंगे जानुशिरासन। दूसरे पैर को मोड़कर रख लीजिए, दोनों हाथ सामने, सांस लेते हुए ऊपर उठाइए, सांस छोड़ते हुए दोनों हाथ नीचे, सिर टच कीजिए घुटने से, दोनों कोहनियाँ नीचे की ओर। ओके, जितनी देर तक आप कर सकें, एज मच एज यू कैन। थैंक यू।